في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن كنتم تحبون الله فاتبعوني صلوات ما شاء الله کافی حضرات تشریف فرما درود ایک بہت بڑی عبادت ہے ایک ایسی صلوات پڑھو جو ذکر روحانیت دا اضافہ ہو جائے اللہ صلی اللہ سب تو پہلے جشن امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام مناون والے سارے احباب دی خدمت وچ میری طرفوں مبارک باد اللہ انہ جشنہ دے صدقے سارے آمن والے مومنین سادات وغیرہ سادات دیا تکلیفاں مصیبتاں پریشانیاں دور فرماوے نیک حاجات پورے فرماوے مختار فورس کو اللہ دن دوری ترقی عطا فرمائے انہ نوجوانوں کی سائی کوشش محنت اللہ عبادت شمار فرما اجازت ہے میں گزارش شروع کروں کیونکہ ذاکر صاحب بھی میرے بات تشریف فرما ہے میں کوشش کرے سا بھائی جمجور کرتے میں خلاصہ تمہارے سامنے پیش کرا سورت آل عمران دی آیت اللہ فرما رہی ہے میرا حبیب انہ اپنے کلمہ پڑھن والوں کو آخرے فتح بھی اونی میں محمد دی اتباع کرو توجہ کرے سو بھائی میں محمد دی اتباع کرو میں محمد دی پیروی کرو دنیا چ سارے مسلمانوں دا ایک محمد ہے واحد شیعہ قوم ہے جکو اللہ نے 14 محمد عطا کیتے اور استاد مبلے آدم فرمیندے رہنے ہن فرق صرف اتنا ہے کڑے محمد علی بنتے آئے کڑے حسن بنتے کڑے حسین بنتے کڑے زین العابدین بنتے کڑے محمد باقر جعفر صادق موسیٰ قاضی علی رضا محمد تقی علی نقی حسن عسکری آخر تے پھر محمد محمد بنتے آیا تاکہ دنیا والا کو پتہ چل جائے جی میں پہلا محمد ہے وہ آخری محمد ہے بھائی نبی نے خود تعارف کروایا القائم من ولدی جو آخری قائم آنے والا ہے میری اولاد سے ہوگا نبی خود تعارف کروا رہے ہیں نشتہ من صدقہو فقط صدقانی جے اندی تصدیق کی تھی میں محمد دی تصدیق کی تھی مہدی دی پہچان یہ ہے اسمہو بے اسمی کنیتہو بے کنیت ہی میرا نام اندہ نام ہے کوسی میں بھی محمد او بھی محمد میری کنیت اندی کنیت ہے کوسی میں بھی ابو القاسم او بھی ابو القاسم جے اندی تصدیق کی تھی جے میری کی تھی جے جڑا اس دا منکر ہویا او میں محمد دا منکر ہویا توجہ کرائیں نبی فرمائیں یاد رکھو الذی یصلی خلفہ عیسی ابن مریم آخری مہدی دی پہچان ہے جنہاں اس نے ظہور کرنے کعبہ دی چھت تے آمنے چوتھے آسمان تو عیسی آسی نماز دا ٹائم ہو سی اور مہدی اکیسی تقدم عیسی بڑھو نبی ہو رسول ہو للازم ہو صاحب کلمہ صاحب کتاب نماز پڑھاؤ عیسی کیسن کیفا تقدم ہو میں تارے اگے کیویں کھڑا ہو سکدا میں تے چوتھے آسمان آسمان تو نماز پڑھاون نہیں تارے پیچھے پڑھانا آیا بھئی سارا مجمع ملتے فیصلہ کرو سادات علماء ملتے بھئی مہدی کون ہے علی دی ذریت چوامن والا ہے مہدی کوئی سا جیسا
पैगंबर नबी रसूल उलुल आज़म नमाज नहीं पढ़ा सकता, बतैरे गैरे दी क्या जरूरत है अब और आइमा अली दे सामने खड़ा होते नमाज पढ़ा सके। भाई ये महीना इस्लामी हवाले नाल शाबान उल मुअज्जम दा महीने, क्या नहीं सोचा भाई जो शाबान नबी को कितना पसंद है। बे रिवायात पढ़ते देखो जडन शाबान दा चंद से रावण आना अकबर नबी मना दिया ले को आ दिन पूरे मदीने च ऐलान कर दे सब इकट्ठे हो जाओ जो शाबान आ गई है। भाई मस्जिद नबी मिंबर लगवन या नबी मिंबर ते आते फरमा दिए ना अय्युहन नास या अहल यसब जा आ शाबान शहरी, शाबान में मोहम्मद का महीना आ गई है। शेख सदू काखिन क्यों लिख नबी ने फरमाया मेरा महीना आ गया है, नबी को आखना चाहिए मेरा महीना है रबीउल अव्वल। भाई नबी की विलादत रबीउल अव्वल है ना, भावे 12 थे भावे 17 लेकिन नबी नहीं आ दे मेरा महीना शाबान। शेख सदू का जो मैं समझा वो है जो शाबान दे विच तीन शाबान को उंदी आमदे जिंदा नाम हुसैन है, 15 शाबान को उंदी आमदे जिंदा नाम मोहम्मद है। नबी दसावना चाहते हैं हुसैन आवे ताई मेरा महीना है, मेहदी आवे ताई मेरा महीना है। भाई नबी वर्मा ने मनसामा यौमन वाहिदा जेड़ा शाबान दा एक रोजा च रखे ना वाजबत लहुल जन्ना उंदे उते जन्नत वाजिब है। मतलू जे मकाम दे नबी फरमाने मन सामा यौमन वाहिदा मिन शाबान जेड़ा शाबान दा एक रोजा चा रखे मैं मोहम्मद वादा करे ना कुन तो शफी अहू यौमल कयामा कयामत वाले जहाड़े मैं मोहम्मद उंदी शिफात आप करे सर। भाई मैं शाबान दी अजमत दस दिया मकाम दस दिया नबी फरमाने जन जखम शाबान हो बने औ अल्लाह हो ला तूबा अल्लाह तूबा दी तरफ वही करें दे तूबा और दरख्त है जेड़ा नबी दे घर च जन्नत च है या अली दे घर च जन्नत च है इंदिया टहनिया पूरे जन्नत दे हर घर च हैं। मासूम तो पूछा गया इस तूबा दा फायदा क्या है टहनिया फैलावण दा मकसद क्या है, नबी फरमाने ने इस वास्ते जो उस तूबा दी बरकत है जन्नत वाले जेड़ी जेड़े दरख्त दे नाल जो जो नीयत करें वैसे ना वो फल तूबा को लगता वैसे। अनार चाहिए अनार लग सी, सेब चाहिए सेब लग सी, खजूर चाहिए खजूर, अंगूर चाहिए अंगूर, मेरे ख्याल तवज्जो नहीं है। यकम शाबान को औ अल्लाह इला तूबा अल्लाह तूबा की तरफ वही करते आता है हूं तक तेरिया टहनिया फैलिया हुई हैं जन्नत के घर यकम शाबान आ गई है ये अपनी टहनिया समेत पूरी दुनिया च फैला दे तवज्जो करा भाई पूरी दुनिया च फैलाते अल्लाह फरिश्तों की डिप्टी लेंदे जाओ कायनात च ऐलान कर दो मन आखजा हुस्ना तूबा तूबा दी टहनिया दुनिया च आ चुकी हैं जै टहनी पकड़ की दी मैं मोहम्मद वादा करना महीना खत्म होवण दे बाद टहनिया जन्नत च पकड़न वाले भी नाल नाल जन्नत च वैसे सहाबा कराम सजे खबे देखने लग गए वे तो तूबा दी टहनी नजर नहीं आ रही है असा को। नबी फरमाया जन्नत च असली शकल च लेकिन दुनिया च जना तूबा दी टहनियां फैल दी हैं वो मार्फत दी शकल च आवे दी हैं। सहाबा दे नबी अल्लाह सा को समझ नहीं आई नबी मुस्कराते फरमाने भी शाबान दा महीना एडा अजमत वाला महीना है इस महीने नमाज पढ़ सो इवें समझो तूबा दी टहनी मेरे हाथ च रोजा रखे सो तूबा दी टहनी मेरे हाथ चे सदका दे सो इमें समझो तूबा दी टहनी मेरे हाथ चे माँ बाप दी खिदमत करे सो इमें समझो तूबा दी टहनी मेरे हाथ चे कुरान दी तिलावत करे सो इमें समझो तूबा दी टहनी मेरे हाथ चे मोमिन बीमार है बीमार पुरसी करे सो इमें समझो तूबा दी टहनी मेरे हाथ चे यतीम दी किफानत करे सो इमें समझो तूबा दी टहनी मेरे हाथ चे। नबी सारा कुछ गिनन दे बाद फरमाने सहाबियो याद रखो जेड़े जेड़े नेक अमाल करेंदे वैसो टूबा दी टहनी तुहाडे हाथ च आंदी वैसी जिवें महीना खत्म हो सी मैं मोहम्मद वादा करे ना एक कलियां जन्नत ना वैसन पकड़न वाले भी नाल नाल जन्नत च वैसन। आ
हाथ बुलंद कर दे अली वली दाऊ जा नारा हैदरी। तवज्जो है साहबा भाई, देखो छठा इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कुछ ऐसे मौके आए बाकिर खान जो अल्लाह ने जन्नत को सजावण का हुक्म दी थी। अल्लाह के जन्नत सजाओ कदन पहला मौका जडन 17 रबीउल अव्वल को लौला कलमा खलक तो अफलाक द मालिक मोहम्मद दुनिया ते आए अल्लाह के जन्नत सजाओ। अली और बतूल का निकाह हुए मरज अल बहरैन यल्तकियान अल्लाह के जन्नत सजाओ। मेरे ख्याल परेशान थी दे पे हो भाई, त्रै शाबान को हुसैन दुनिया ते आए अल्लाह के जन्नत सजाओ। आगा अकबर याद रखो बानिए मंजे सो मुख्तार फोर्स को अल्लाह तरक्की देवे जे वेले हुसैन दुनिया ते आए अल्लाह का अंदाज बदल गया। अल्लाह एले जन्नत को आदे जन्नत सजाओ ऐलान दो कीते इदे जहन्नम वाले पासे अल्लाह ऐलान करते आदे अखमदिन नीरान जहन्नम बुझाओ हुसैन आ गए। नबी मेराज तक अल्लाह आख है सुभान अल्लाह असरा भी अब देही लैला मिन अल मस्जिद अल हराम इला अल मस्जिद अल अक्सा लजी बारकना हौलहू अल्लाह आख है जन्नत सजाओ। हुसैन आया अल्लाह ने आख है जन्नत सजाओ। भाई इजाजत लो उस्ताद मुबल्लिग आजम दे लफ्ज दोहरावा चा, जना हुसैन दुनिया ते आए वो फरमाते रहते हैं हुसैन कौन है? महबूब रब जलील है, मखदूम जिब्राइल है, बदले कुर्बानी इस्माइल है, बदले जलील है, ताबार खाब खलील है, दुनिया सबर के वाहदहूला शरीक शहनशाह, पिछले जहरा इब्ने अली जुन मुर्तजा, ताजदार इन्नामा, बहर जूदो सखा, अबुल आइम्मा, पैगम्बर सबर, काते जबर, काम कुफर, रहबर कामिल, मजहर जला जमाले इलाही, आशिक फिनाफ इलाही, फखरे सकलैन, दुरे माराजुल बहरैन, शाहजादाए कौनैन, यानी हजरत इमाम हुसैन। भाई त्राय शाबान हुसैन है अल्लाह के जन्नत सजाओ, जहन्नम बुझाओ। भाई चौथा मौका कहना है 18 ज़िलहज्जा यौम गदीर ईद गदीर सवा लख दा मजमा पालाना दा मिंबर नबी दे हाथ च है अली दा हाथ बुलंद करते मन कुन तो मौला हो फहाजा अली मौला दा ऐलान कीता अल्लाह है जन्नत सजाओ। आज विलायत अली दा ऐलान हो गई है। आगा अकबर इजाजत रहो त्रै घंटे का खुतबा नबी दी 63 साल दी जिंदगी च इतना वसी लंबा चौड़ा खुतबा नबी किथा ही नहीं दिता जेड़ा मैदान गदीर दिता है 3 घंटे का। उस्ताद मुबल्लिग आदम खुलासा कीता इजाजत रहो खुलासा सुनावा। नबी रेक दे फरमान साहबियों अतुरीदुना अन उरीकुमुद्दीना क्या चाहते हो मैं मोहम्मद तो को दीन दिखावा? भाई सुनवावा नहीं दीन दिखावा। आतुरी दुना नोरी कोमल ईमाना क्या चाहते हो मैं मोहम्मद ईमान दिखावा? आतुरी दुना अनोरी कुम सिरातल मुस्तकीम क्या चाहते हो मैं मोहम्मद सिराते मुस्तकीम दिखावा? आतुरी दुना अनोरी कुमल हक्का क्या चाहते हो मैं मोहम्मद तो को हक दिखावा? कालू बला हाँ या रसूल अल्लाह दिखाओ साको हक। नबी फरमाया या अली इलैया अली मेरे करीब आओ मिंबर ते सवार करते हाथ पकड़ते फरमाते हाजा दीनुन हाजा ईमानुन हाजा सिरातुन मुस्तकीम हाजा हक्कुन अली दीन है ईमान है सिरात मुस्तकीम है अली हक है। तवज्जो है साहबा भाई आखिरी मौका ई हो 15 शाबान आइए अल्लाह आखे जन्नत सजाओ। ओ दुनिया ते आ गए जै पूरी रूए जमीन दे उते मेरे दीन इस्लाम दा झंडा गाड़ते अली युन वलीउल्लाह पढ़वावणे। तवज्जो है। अच्छा भाई गल सामने आ गई है मैं गुजारिश करी सकता
भाई याद रखो इमामे जमाना दे कुछ हुकूक हैं जेड़े साडे उत्ते वाजिब हैं इमामे जमाना दे। सब तो पहले इमामे जमाना दी मार्फत वाजिब है। बाकर खान सब गौर नाल सुन सुन, मार्फत इमामे जमाना वाजिब पहचान होनी चाहिए। इमामे जमाना दी इंतजार वाजिब, अल इंतजारो अफसलुल इबादा। इमामे जमाना दी इंतजार अफसल तरीन इबादत है, इंतजार करना ये इबादत है। और फिर फरमाने याद रखो हुकूक इमामे जमाना दे विचू है, दुआए जहूर इमामे जमाना मंगना वाजिब। ये इमामे जमाना का पैगाम है। आगा काफी कुछ सरकार फरमाया है, बगोशिया है मरा, मेरे शियों को ये पैगाम पहुंचा दो, बलाए ताजील जहूर मन बकसत दुआ को न, इशारे मेरे जहूर दी दुआ दी कसत नाल दुआ कितनी करें। और आखिरी सरकार फरमें इस्तगासाए इमामे जमाना मुश्किलात च पढ़ना वाजिब। सरकार फरमें मेरे शियों जन मुश्किल होवने परेशान होवने तकलीफ च होवने ना घबरावण दी जरूरत नहीं है, इस्तगासा बुलंद करना तुआदा कम है, मदद करना मैं इमामे जमाना दा कम। भैया देखो अलामा मंजल सिंह ने आगा अकबर बिहार उल अनवार के अंदर जिक्र फरमाए, बेशहरे हिला दा रवन वाला अबू राजे हमामी 80 साल का बुढ़ा है, लेकिन डिप्टी क्या है, जगह जगह ते गली गली चौक ते खड़ो ते एक गल आदा अली हक। ओ भाई मस्जिद च आखना और बात है, घर च आखना और बात है, मैदान ते बाजार ते चौक च आखना और बात है। लोगों को ना गवार गुजरो, वन थे मरजान सफी जेड़ा उस वस्ता हाकिम आई मन ते शिकायत की थी, ए जी अली हक का देसा को तकलीफ होती, एक वो हटा दे खत्म कर दे। बुलाया अबू राजे हमामी मलंग को इवें लफ्ज आखा जा, बुढ़े को 80 साल दे आखे अली हक आगला छोड़ दे, आज जब ना आखा कर भाई बुढ़ा ही 80 साल दा सीना तार तैयार है, मैं इबादत समय तैयार, इबादत किसी दी पाबंदी दी मोहताज नहीं है, अली दा ओ जिक्र है जबान नाल करता इबादत है, दिल ले चली अली करता इबादत। भाई दुश्मन जो है ना उसने क्या किया, मारना शुरू कर दिया, भाई जख्मी हो गई जमीन ते गिर गई, आदे नहीं इंदी जबान दे विच सुराख करो लोहे दी तार टपाओ एक मत लो जो आज के बाद ए अली हक ना आके। भाई साहेब किताबी में लिखा है बे जबान दे विच तार जा रही है लेकिन दिल वत भी अली अली करें दा खड़े। पूरे हिला दे चौक बजारे च को फिराओ ताकि इबरत हासिल होवे, भाई फिरा फिरा ते घिनन बदन सारा जख्मी हो गई है, आधे तौबा कर आधे तौबा नहीं कर सकता, आधे कतल कर दे दो हवारी देखते आदन कतल करने की जरूरत नहीं है, मरम ऐसी बस इको घर भेज दे, एक रात का मेहमान है। भाई घर जो आए ना जेड़े इमामे जमाना दा जश्न मना मनाया उन वास्ते पैगाम देना चाहता, घर आए आधे मैं को बिस्तर से समा दे बदन सारा जख्मी है ना, भाई बिस्तर ते आगा अकबर समाए ने आके मेरा रुख सामरा आले पासे कर लो, इमामे जमाना आले पासे रोते आदे इमामे जमाना तुम्हारी मोहब्बत के अंदर लख मरतबा मेरे बदन को टुकड़े टुकड़े किया बने, जरूरत नहीं है टुकड़े टुकड़े हो वैसा, लेकिन एक दफा एहसान करो मैं कुछ सेहत दो मैं कुछ जिंदगी दो, मैं हिला दे चौक बाजार खड़ो थे तुम्हारे दादे का ना चाहते दसा याद रखो मैं बेवारिस नहीं। भाई
आई इस्तगासा करने अभी आई इमाम जमाना तशरीफ घिन है नूर दी झलक पाई सरकार ने रहमत बरकत इस्मत और तहारत वाला हाथ रखा शिफा कुल्ली मिली देखते बरमंद नबूर आ जाए याद रख तैं तो सिर्फ शिफा मंगी है ना मैं लोहे महफूज है तेरी 60 साल जिंदगी भाई बधा दीती है तेरी डिप्टी है सुबह उठी ते पूरे हिला दे शहर बाजार चौक अली अली करेंदा बन अपने आप को कल्ला ना समझे मैं इमाम जमाना तेरे नाल हां भाई एक नौजवान सवाल भी कीते उन्हें जवाब भी मेरे सा उसने बाकर खाने आख्या जी इमाम इतना अरसा गैब कीवे रह सकते जिंदा कीवे हैं मैं आगे जाए इतराद करने वाला कुरान पढ़ जनाबे यूनुस को देखो शिकमे माही च गए या नहीं या तरह तो फीमाए दजरा तैयार भाई ना जोमन 40 दिन मुकम्मल मछली दे पेट दे अंदर दरियावां दी तह 7 दरियावां च गई है लेकिन अल्लाह दे लो ला अंत दारा कहू नेमतुम मिर रब्बे अगर यूनुस को इस मछली दे शिकम दे अंदर मेरी नेमत ना मिलती उसको निजात नहीं मिल सकती रिवायात च मिलता है यूनुस को अल्लाह दी केड़ी नेमत मिली छेवा मासूम फरमांदे दुनिया दी नेमत नहीं ना नो नेमतुल्ला असा 14 अल्लाह दी नेमत है यूनुस को 14 मिले निजात मिल गई। अच्छा भाई आगे अल्लाह फरमांदा है अगर इको नेमत ना मिलती और अल्लाह दी बारगाह च माफी न मंगदा लाला बेसाफी बत रही ला यौम युबसून कयामत तक ए मछली भी जिंदा रवे हा यूनस भी जिंदा रवे हा तवज्जो कराए साहिबान भाई जेड़ा अल्लाह यूनस को कयामत तक जिंदा रख सकदा है मछली को कयामत तक जिंदा रख सकदा है त जाहिलो याद रखो ओहो अल्लाह इमाम जमाना को कयामत तक जिंदा रख सकदा है। भाई आखिरी एक पैगाम ओए है इमाम जमाना फरमाते मेरे शियो मेरे जहूर की दुआ मंगण दे नाल नाल अगर चाहते हो जो मैं इमाम जमाना की जियारत करा वो दुआए अहद पढ़े जेड़ी मफाती उल जिनान च मौजूद है 40 दिन सुबह की नमाज के बाद दुआए अहद पढ़ते इमाम जमाना फरमाते हैं जेड़ा अगर दुनिया तू चलाई गई है ना जडन मैं जहूर कैसा हूं दी कबर ते आते उको जिंदा करते के सां जेड़े इमाम दी दुआ मंगदा हमें वो जाहिर हो गई है। अल्लाह सबको सही माने सीरत इमाम जमाना अपना मन दी तौफीक अता फरमावे अल्लाह इस जश्न को इबादत शुमार फरमावे मुख्तार फोर्स को अल्लाह तरक्की अता फरमावे आगा अकबर बाकी सरबराहान मुरीद बाकर खान साहब को अल्लाह शिफा और सेहत अता फरमावे जेड़े हाजरीन इन तमाम दिया इस रात दी बरकत दे सदके अल्लाह सारे दिया नेक हाजात पूरी फरमावे अल्लाह इस रात दे सदके पूरा शोभ जमाना है सारे वारिस हकीकी दे ज़हूर ताजील फरमा बेहक मोहम्मद आल मोहम्मद बुलंद तर सलावात या रब।